एक छोटा सा गांव। ये गांव अपनी सादगी और प्राकृतिक सुंदरता के लिए जाना जाता है। यहाँ की हरियाली और शांत वातावरण मन को मोह लेते हैं। हरी भरी फसलें लहरा रही हैं, पक्षी चहचहा रहे हैं, खेतों में काम करते किसान और उनके चेहरे पर संतोष की मुस्कान, यह सब मिलकर एक अद्भुत दृश्य प्रस्तुत करते हैं। पेड़ों पर गिलहरी उछल रही है, उनकी चंचलता और फुर्ती देखते ही बनती है। यह गांव का एक और आकर्षण है। इस शांत माहौल में रहती है हमारी भोली। भोली इस गांव की सबसे प्यारी भैंस है। उसकी मासूमियत और भोलेपन के कारण ही उसका नाम भोली रखा गया है। भोली कोई आम भैंस नहीं है। वह अपने अनोखे स्वभाव और प्यारी हरकतों के लिए जानी जाती है। उसकी हरकतें गांव वालों के चेहरों पर मुस्कान ले आती हैं। वह है पूरे गांव की शान। गांव के लोग उसे बहुत प्यार करते हैं और उसकी देखभाल में कोई कसर नहीं छोड़ते। सुबह उठकर भोली जाती है खेतों की तरफ। उसकी दिनचर्या का यह हिस्सा है जिसे वह कभी नहीं छोड़ती। वहाँ हरी भरी घास खाती है। ये घास उसकी पसंदीदा है और उसे खाते हुए वह बहुत खुश होती है। ठंडी हवा में मस्ती से टहलती है। उसकी चाल में एक अलग ही ठाठ होता है जो देखने वालों को मंत्रमुग्ध कर देता है। भोली को देखकर सभी खुश हो जाते हैं। उसकी उपस्थिति से गांव में एक अलग ही रौनक आ जाती है। बच्चे उसे प्यार से सहलाते हैं, बड़े उसे दुलारते हैं। उसकी कोमल त्वचा और प्यारी आंखें सबका मन मोह लेती हैं। भोली भी सबको प्यार से मिलती है। उसकी आंखों में एक अलग ही चमक होती है जो उसके स्नेह को दर्शाती है। उसके मुंह से निकलती है एक प्यारी सी आवाज, भैं। यह आवाज सुनकर सबके चेहरे पर मुस्कान आ जाती है। यह आवाज मानो संगीत सी लगती है। उसकी आवाज में एक मधुरता है जो दिल को छू जाती है। भोली की आंखें बड़ी बड़ी हैं। उसका रंग काला है। उसकी आंखों में एक अलग ही चमक है जो उसकी मासूमियत को दर्शाती है। उसके सींग लंबे और मजबूत हैं। ये सींग उसकी ताकत और सुंदरता को और भी बढ़ा देते हैं। भोली सचमुच इस गांव की शान है। भोली को खेलना बहुत पसंद है। वह दिन भर मस्ती करती रहती है। कभी इधर दौड़ती है, कभी उधर। उसकी मस्ती देखकर हर कोई खुश हो जाता है। वह अक्सर अपने दोस्तों के साथ खेलती है। उसके दोस्त भी उतने ही शरारती हैं जितनी भोली। वे सब मिलकर खेलते हैं और खूब धमाल मचाते हैं। कभी कभी वह नदी में तैरने भी जाती है। नदी का ठंडा पानी उसे बहुत भाता है। वह पानी में कूदती है, तैरती है और खूब मस्ती करती है। पानी में खेलना उसे बहुत पसंद है। वह पानी में गोते लगाती है और अपने दोस्तों के साथ पानी में छप छप करती है। भोली की दोस्ती एक बकरी से भी है जिसका नाम है चंपा। चंपा और भोली की दोस्ती बहुत गहरी है। वे दोनों हमेशा साथ रहते हैं। चंपा और भोली अक्सर साथ में घूमते हैं। वे दोनों गांव की गलियों में घूमते हैं और नई नई जगहें खोजते हैं। खेतों में दौड़ दियाच लगाते हैं। वे दोनों खेतों में दौड़ते हैं, खेलते हैं और खूब मस्ती करते हैं। कभी कभी तो शरारत भी करते हैं। उनकी शरारतें गांव वालों को परेशान कर देती हैं, लेकिन वे दोनों अपनी मस्ती में मस्त रहते हैं। एक बार तो उन्होंने मिलकर किसान के खेत से गन्ना चुरा लिया था। गन्ना चुराते समय वे दोनों बहुत खुश थे और खूब हंसी मजाक कर रहे थे। दोनों को डांट भी पड़ी थी। किसान ने उन्हें खूब डांटा, लेकिन वे दोनों अपनी शरारतों से बाज नहीं आए। लेकिन उनकी शरारतें कम नहीं होती। वे दोनों हमेशा नई नई शरारतें सोचते रहते हैं और अपनी मस्ती में मस्त रहते हैं। सेक्शन 4, दोस्ती और मस्ती। शाम को भोली अपने घर वापस आती है। घर पर उसका इंतजार उसकी माँ करती है। माँ को देखकर भोली दौड़कर उसके पास जाती है। माँ का दूध पीकर वह खुश हो जाती है। रात को भोली अपने परिवार के साथ सोती है। भोली की जिंदगी बहुत ही मजेदार है। वह हमेशा खुश रहती है। सेक्शन 5, भोली का स्वैग। भोली का अपना एक अलग ही स्वैग है। उसकी चाल में एक अलग ही आत्मविश्वास झलकता है। जब वह चलती है तो ऐसा लगता है जैसे वह किसी फैशन शो में रैंप वॉक कर रही हो। वह जब चलती है तो मानो रैंप वॉक कर रही हो। उसकी हर एक अदा में एक अलग ही आकर्षण है। उसकी चाल में एक अलग ही ठाठ है। उसके सींगों का अंदाज निराला है। जब वह अपने सींग हिलाती है
तो ऐसा लगता है जैसे वह किसी को अपनी ओर आकर्षित कर रही हो। उसकी आंखों में एक अलग ही चमक है। उसकी आंखों में एक ऐसी चमक है जो किसी को भी मंत्रमुग्ध कर सकती है। भोली हमें सिखाती है कि जिंदगी को हमेशा खुश रहकर जीना चाहिए। उसकी हरकतों से हमें यह सीख मिलती है कि हमें हर पल का आनंद लेना चाहिए। छोटी छोटी खुशियों में ही असली आनंद है। भोली हमें यह सिखाती है कि छोटी छोटी चीजों में भी खुशी ढूंढनी चाहिए। भोली की कहानी हमें प्रकृति से प्यार करना सिखाती है। वह हमें यह सिखाती है कि हमें अपने आसपास की प्रकृति की सुंदरता को सराहना चाहिए। जानवरों के प्रति दया भाव रखना सिखाती है। भोली हमें यह सिखाती है कि हमें जानवरों के साथ प्यार और दया से पेश आना चाहिए।